अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक ऑटो इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। ये गाड़ी है होंडा सिटी GM। ये 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 यहाँ तक ये एक ही मॉडल आया। अब इस गाड़ी में मसला क्या है, ये गाड़ी ना हल्की हल्की सी मिसिंग कर रही है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसका ना इंजन फड़फड़ाता है। वीडियो में शायद फील हो या ना हो। जैसे ही हम इसको डी में करेंगे ना, ये देखें पूरी गाड़ी में ना झटका आता है। ये पूरी गाड़ी से झटका लेके ना आगे पीछे को होती है। ये इस गाड़ी में मसला है, तो हम इसको पहले लगाते हैं स्कैनर पकड़ाओ। अच्छा, इसको हम लगाते हैं स्कैनर लगा के इसमें देखते हैं कोई कोड वगैरह है या नहीं है। स्विच ऑन होना चाहिए स्कैनर टाइम, वरना स्कैनर नहीं लगेगा। अच्छा, कोड तो इसमें कोई नहीं है और इसकी जो है ना हमने कैलिब्रेशन भी की है पहले। तो कैलिब्रेशन के लिए आपको पता है कैसे करनी है। अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। आपने सबसे पहले स्पेशल फंक्शन खोलना है, ठीक है। स्पेशल फंक्शन में जाके आप ओके करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप ये मोबिलाइज़र का, अक्सर मुझे लोग कह रहे हैं मोबिलाइज़र की वीडियो बनाएं, ये रिप्लेस ECM PCM पे जाके आपने करना है मोबिलाइज़र का, ठीक है। यहाँ से करेंगे ना तो वो खुद ही मतलब पुरानी चाबियाँ डिलीट करके नई चाबियाँ इंस्टॉल कर देगा, ठीक है। उसके बाद थ्रॉटल लर्निंग पे क्लिक करेंगे हम, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है कि TP वाल, ठीक है। ये कह रहा है पहले थ्रॉटल बॉडी क्लीन करना है, तो तब ये आपने क्लियर करना है, वरना वो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। और ऐसे होता भी है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। फिर इसको ओके करेंगे। वो कह रहा है TP लर्निंग वाल क्लियर कर दूं, इसको ओके करेंगे। कह रहा है इंजन स्टॉप होना चाहिए, गाड़ी शिफ्ट या न्यूट्रल में होनी चाहिए, या पार्किंग ब्रेक लगा दें, ओके करेंगे, ठीक है। वो कह रहा है लर्निंग वाल तो हमने क्लियर कर दिया है, थ्रॉटल बॉडी को क्लीन करें। और बाकी कह रहा है कोई मसला आता है तो फिर अब ये इसमें बता रहा है कि हमने क्या करना है। वो कह रहा है सारी ऑडियो, स्पीकर, लाइटें, AC वगैरह हर चीज़ बंद होनी चाहिए। कह रहा है गाड़ी को ऑन करें 2 सेकंड के लिए, फिर इंजन स्टार्ट करें। पहले बंद करें, फिर 2 सेकंड के लिए ऑन करें, फिर इंजन स्टार्ट करें और 3000 पे RPM रखें इसका, ठीक है। और उसके बाद वो कह रहा है रेडिएटर फ़ैन चलने तक वेट करें। उसके बाद इंजन को चलता रहने दें 5 मिनट के लिए, रेस नहीं देनी, ठीक है। ओके करेंगे इसको, फिर ओके करेंगे। ये लें जी, ये यहाँ पे थ्रॉटल इसकी लर्निंग हो चुकी है, ठीक है। इसके RPM अगर ज़्यादा हो जाए ना तो लर्निंग करने से RPM इसके नॉर्मल हो जाते हैं, ठीक है। तो अभी इसका मसला क्या है, थ्रॉटल की कैलिब्रेशन करके भी हमने चेक किया तो फिर भी इसमें झटका था, ठीक है। अब इसका मसला मैं आपको बताता हूँ। हमने इसकी की हैं कॉइलें चेंज। कॉइलें दिखाता हूँ आपको इसकी कौन सी होती हैं, और कंप्यूटर भी दिखाता हूँ इसका कहाँ पर लगा होता है। अच्छा, ये इसकी कंप्यूटर की लोकेशन है, ये इधर लेफ़्ट साइड पे, गाड़ी की लेफ़्ट साइड पे बैटरी के पीछे लगा हुआ कंप्यूटर। ये 3 ग्रिप वाला कंप्यूटर है। और ये है इसकी कॉइलों की लोकेशन। कॉइलें इसकी 3 तारों वाली होती हैं, एक में नेगेटिव होगा, एक में पॉजिटिव और एक पल्स वाली वायर है, ठीक है। तो ये इसकी कॉइलों की लोकेशन आ गई। अब इसमें मसला क्या था, ये किसी ने इसकी कॉइल चेंज की है, लेकिन ये कॉइल ना किसी और गाड़ी की है। ऊपर लिख दिया उसने होंडा सिटी GM, लेकिन ये मुझे लग रहा है किसी और गाड़ी की कॉइल है। तो अभी हमने ये कॉइलें नहीं ला के डाली हैं, तो ये वाली कॉइल ख़राब निकली है। बहरहाल इसमें मसला था, तो ये कॉइल हमने चेंज की है। गाड़ी यहाँ पे बिल्कुल स्मूथ हो गई है। अब गाड़ी में कोई झटका नहीं है। मैं चेक करवाता हूँ आप। ये बड़ा अजीब सा गंदा सा झटका था जब ब्रेक पे पाँव रख के खड़े होते थे ना इशारे पे, तो गाड़ी आगे पीछे खुद ही हिलती रहती थी। तो अभी हमने चेंज कर दी है। अब चेक करते हैं। गाड़ी को गियर में डालेंगे, हेडलाइट्स जला देंगे, AC ऑन कर देंगे। ये गाड़ी पे अब पूरा लोड डल चुका है, ठीक है। ब्रेक पे पाँव रखा हुआ है मैंने,
और ये मैंने पाँव हटा लिया ब्रेक से। अभी हैंड ब्रेक ऊपर की हुई है इसलिए गाड़ी आगे नहीं जा रही। अभी गौर से देखना, कोई झटका नहीं है इसमें। पहले ये गाड़ी ना आगे पीछे हिलती रहती थी खुद ही, तो अब ये गाड़ी फिट है। यही मसला था गाड़ी का, ठीक है। तो कोयलों का मसला था, इन्होंने कंपनी से भी ट्यूनिंग करवा ली थी गाड़ी की, तब भी इनका मसला हल नहीं हुआ था। तो अब इन्होंने जो है हमारे पास लेके आए थे गाड़ी, कंपनी वालों ने इसके प्लग वगैरह सब कुछ चेंज कर दिया था, लेकिन मसला हल नहीं हुआ था। तो हम भी इतने बड़े को कारीगर नहीं हैं, बस ये अल्लाह ताला की देन है, जहन में डाल देते हैं। जब भी काम शुरू करने लगे पहले बिस्मिल्लाह ही तवक्कल तो पढ़ लिया करें कि मुझे अल्लाह पे यकीन है, अल्लाह मेरा काम ठीक करेगा। ख़ुद को इतना बड़ा कारीगर समझने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप जब काम पे आते हैं तो इस नीयत से आएँ कि मैंने लोगों के मसले हल करने हैं। जब लोगों के मसले हल होंगे तो पैसे तो उन्होंने दे ही देने हैं, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन नीयतों से बड़ा कुछ चेंज हो जाता है। जब आप घर से नीयत लेके निकलेंगे ना कि आज मैंने लोगों के मसले हल करने हैं, तो फिर जब जिसका मसला हल होता है ना, वो पैसे भी देता है। बाकी उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें दोस्तों के साथ। कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।